है हर्षाली बिटिया और पापा श्रीकांत जी उड़ीसा रहते हैं। वहां से आदेश करा है कि हर्षाली के लिए गाड़ी भेजे। अब आप इस गाड़ी को देखना, ये लगती बहुत नॉर्मल गाड़ी है, मगर यहाँ जैसे आप मार्का देखोगे ना, आप समझ जाओगे कुछ स्पेशल है। रिमोट ऑप्शन आता है, पीछे की तरफ दो पावरफुल मोटर होती है, दो मोटर होने से 40 किलो वजन भी आराम से ले लेती है। लुकिंग बहुत प्यारी तरीके से बनाई हुई है कि जल्दी से किसी भी तरह से बच्चा चलाते हुए गिर भी जाए ना तो उनके लगेगी नहीं। तो बस छोटे बच्चों के लिए एक स्पेशल ड्यूरेबल प्रोडक्ट है जो बहुत खूबसूरत तरीके से रिमोट के साथ आता है, डबल पावर मोटर के साथ, और बैटरी ट्रस्ट इसका बढ़िया होता है क्योंकि ये किड्स ऑटो है, तो गुणवत्ता भी अच्छी होती है। और ये इतनी जल्दी इंस्टॉल होती है कि केवल एक स्क्रू लगाया और काम खत्म, ज़्यादा कुछ भी नहीं करना होता है। तो प्यारी सी गाड़ी